नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं के रिपेयरिंग। तो आज दोस्तों हम बताएंगे आपको टॉप किरे का बेरिंग कैसे डालते हैं। दोस्तों मेसी का 1035 DI ट्रैक्टर है ये। इसका टॉप किरे का जो बेरिंग है वो टूट गया है। एक्चुअली इसके 3 भाग करने का ये कारण है कि इसका गियर गुच्छा भी प्रॉब्लम था। इसके लिए हमने 3 हिस्से किए हैं, बाकी टॉप बेरिंग के लिए 2 हिस्से ही किया जाता है। दोस्तों यहाँ पे लगता है इसका टॉप किरा। तो हमने टॉप गियर को बाहर निकाल दिया है और फ्लैंज से भी अलग कर दिया है। तो फिटिंग कैसे होता है उसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करें। ऐसी ही बेहतर जानकारी हम आपको के रिपेयरिंग के माध्यम से देते रहेंगे। दोस्तों हाउसिंग हमने अच्छी तरह से साफ़ कर दिया है, जैसा कि आप वीडियो में देख ही रहे हैं। और सामान भी हमने डीजल की सहायता से अच्छा धो दिया है। ये है दोस्तों टॉप गियर और ये है गियर गुच्छा। ये है गियर गुच्छे के हेड वाशर। ये है गियर गुच्छे का हाउसिंग और ये है गियर गुच्छे की प्लेट, जिसको वाशर भी बोल सकते हैं। और ये दोस्तों टॉप का फोरक है, 2 स्प्रिंग है क्लच की, और ये क्लच फोरक है जिस पे क्लच लगता है। सामने 3 पड़ती है और ये मादलिया पत्ती है जो कि गियर रोड पे लगती है। ये हाउसिंग की स्क्रू है। और ये तो पेंडल है दोस्तों, आपको पता ही है, बॉल गार्ड का गुटका है। और ये जो कपलिंग है जो हाई लो गियर की है, और ये टॉप गियर का आउटर बेरिंग है। अब हम फिटिंग करेंगे टॉप गियर को। हमने टॉप गियर के अंदर JC 8002 का बेरिंग डाल दिया, उसके बाद लॉक कर दिया, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। दोस्तों मैं चला था, इसके लिए वीडियो में थोड़ी परेशानी पड़ती होगी आपको, लेकिन मैं बेहतर जानकारी दूंगा। ये दोस्तों गियर गुच्छा है। तो दोस्तों अब हम फिट कर रहे हैं टॉप गियर। इसमें हम सबसे पहले सील डालेंगे, जो कि 29 नंबर की सील लगती है। ये दोस्तों टॉप गियर का हाउसिंग भी बोल सकते हैं, यहाँ फ्लैंस भी बोल सकते हैं इसको। इसके अंदर हमने सील डाली 29 नंबर। इसको हम एक बड़े से गुटके यानी 28-29 नंबर टूल्स गुटके की सहायता से हम ठोकेंगे। हमने एक बेरिंग की जो देसी भाषा में कौन बोलते हैं उसको डाल दिया पहले, उसकी सहायता से हम इसको फिटिंग कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हम टॉप गियर पे नॉर्मल सा ग्रीस लगाएंगे ताकि सील है जो लीक ना हो। उसके बाद हम टॉप गियर को फ्लैंस के अंदर डाल देंगे। दोस्तों बेरिंग थोड़ा सा भारी है, इसके लिए हम हथौड़ी की शॉर्ट से इसको बिठा रहे हैं, नहीं तो आराम से भी पड़ सकता है। और थोड़ा सा भारी हो तो आप शॉर्ट से हथौड़े की बिठा सकते हैं। उसके बाद आपको एक लॉक डालना है। दोस्तों हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि आपको ऐसे ही बेहतर वीडियो मिलते रहेंगे। हमने लॉक डाल दिया है, आपको ऐसे ही आसानी से लॉक को डाल देना है। और उसके बाद दोस्तों हाउसिंग के अंदर एक टॉप गियर की जो पैकिंग होती है वो लगा देनी है, और टॉप गियर को जो फिटिंग करना है। तो दोस्तों हम ले आए हाउसिंग के पास। आप देख रहे हैं टॉप गियर और हाउसिंग के बीच में कागज़ की जो पैकिंग है वो पैकिंग डाल देंगे। उसको सलग यहाँ बैंडेड नाम की ट्यूब आती है उसकी सहायता से चिपका सकते हैं। दोस्तों टॉप गियर के बिना गियर पड़ना असंभव।